अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दोस्तों? ठीक हो? तबीयत सेहत ठीक है? मैं मोहम्मद अरशद जंगिया जा मेरे यूट्यूब चैनल दे प्यो अरशद ऑफिशियल व्लॉग्स। अज का माहौल बहुई वीआईपी और प्यारा प्यारा खूबसूरत आपको बड़िया खड़ा। मैं के वाल मौसम का विजिट करा इन दोस्तों को। ये देखो बारिश तक नहीं थी, लेकिन बारिश थी वेंदी तो माशाल्लाह मज़ीद माहौल है जरा मौसम में ठंडा थी वजे हा। ये मेरे चैनल उत्ते चैनल मोनेटाइज थी के बाद यह दूजी वीडियो। बाकी इंशाल्लाह मेहनत करेंगे प्यूँ, अल्लाह पाक रंग लैसे। मौसम अज ई बढ़िया खड़े ना, ई बढ़िया खड़े, क्या ही बात है मौसम की। ये देखो दरख्तों को थोड़ी थोड़ी हवा चलती खड़ी है, मौसम ठंडा ठंडा है, झोड़ बढ़िया खड़े है। मौसम के नाल असां तो करवाते हैं अपने मकान का विजिट। पहले भी काफ़ी सारे वीडियो मैं विजिट करवाया, लेकिन अज का थोड़ा यही हिसाब किताब है क्योंकि प्यारा मौसम है खूबसूरत। और मकान तो दिखवा दूँ, ये देखो ये वही फ्रंट व्यू वहीदा। तो इंशाल्लाह फ़िलहाल पेंट वगैरह कह नहीं थिया खड़ा, ना ही टाइल लगी पई है मार्बल। इनका काम शुरू कराना है, बहु ही जल्द शुरू करवा दूँ। हूँ दूजा ये कमरा है, इंदे उत्ते ये जरा यह गरासी फिलहाल तो गरासी कहने लगी पई क्योंकि तई मैं वैसे बस पानी शानी मरेंदू तो थोड़ा बहुत तला थी है। लेकिन हिंदे विच जिस टाइम टफ टाइल लग गई ना, टफ टाइल के दौरान वल इंदा छोटा छोटा वो बड़े सूँ गरासी प्लाट वास्ते वल गरासी प्लाट लैसूँ इंशाल्लाह। ये साइड है जी पूरी दी पूरी दीवार की साइड कनू 4 फुट इडे चौचधारी में टफ टाइल लग सी, जरा ये सेंटर बच वे सी हिंदे विच गरासी प्लाट बड़े सूँ तला। ते अपना गुलाब दियां बूटियां ते मैं खूबसूरती वास्ते खूबसूरत जहाँ फुलें वालियां बूटियां ते ये चीज़ां लैसूँ इंशाल्लाह। मकान सारे का काम बहुत ही जल्द शुरू थी वाला है। दसे सो अज का मौसम की क्या सूरत हाल है, किमें है मकान सारा किमें लगता पे आपको कमेंट्स ज़रूर दसे सो। तो जरा एक कमेंट्स और एक लाइक होंगे ना, ये एक वीडियो बनाने वाले वास्ते बहु ही एक हौसला अफजाई होंगी है। जरा एक कमेंट्स ते एक लाइक होंगे। बाकी व्यू देखो मकान का अंदर दा विजिट कहीं बे टाइम करवे सूँ वाल इंशाल्लाह। फिलहाल ताई में प्यारा प्यारा मौसम बढ़िया खड़ा। मैं कहीं में एक छोटा जहाँ व्लॉग प्यारा प्यारा व्लॉग दोस्तों वास्ते बना गिनूँ। अज काफ़ी मतलब है कि 2-4 हफ्तियों के बाद गर्मियाँ तो नजरिया गर्मियों के बाद अज काफ़ी वीआईपी और बेहतरीन मौसम बढ़िया खड़े इंशाल्लाह। कल का जरा वो दिखेंदा पे ना गूगल उत्ते मौसम कल का दसे 3-4 बजे हल्की फुल्की बरसात का, अगर बरसात आती है ना तो वल मौसम वीआईपी बार वैसे एक दो दिन मारा था। अज की वीडियो इतना, इंशाल्लाह मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट व्लॉग दे विच। लाइक कमेंट्स शेयर। अल्लाह हाफिज़।